हेलो डियर स्टूडेंट्स, देखिए बच्चों, आज हम पोएम 3 द रेन ऑफ द रूफ के पैसेज और सेंट्रल आइडिया का अध्ययन करेंगे। सबसे पहले देखते हैं पैसेज। पहला पैसेज देखें, ये आपको कहाँ से करना है। वैंस और डॉट डॉट लगा के आपको ओवरहेड तक लिखना है अपनी कॉपी में। पूरा पैसेज नहीं लिखेंगे। इसके बाद देखिए इसके क्वेश्चन आंसर। पहला क्वेश्चन देखेंगे सही बच्चे। वैन डज द पोएट फील ए ब्लिस। फील में होता है अनुभव करना, ब्लिस में होता है आनंद या परमा आनंद। कवि कब परम आनंद का अनुभव करता है। आंसर देखिए, वैन द पोएट लाइज, जब कवि, लाइज में होता है लेटा होता है, लाइज में होता है लेटना, लेटा होता है। ऑन इज कोजी, कोजी में होता है आरामदायक, बेड में बिस्तर पर। जब कवि अपने आरामदायक बिस्तर पर लेटा होता है। एंड और प्रेसी द पिलो, और वह तकिया को दबाता है। पिलो में होता है तकिया, प्रेसी में होता है दबाना। अंडर हिज हेड, अपने सिर के नीचे, तो वह अपने सिर के नीचे तकिए को क्या करता है, दबाता है। एंड और लिसन्स में होता है सुनता है। टू द साउंड, आवाज़ को, ऑफ द रेन, वर्षा की, और वर्षा की आवाज़ को सुनता है या टपटपाहट को सुनता है। ही फील्स ए ब्लिस, तो ही फील्स वह महसूस करता है या अनुभव करता है या अनुभव होता है ए ब्लिस, परम आनंद का, उसको परम आनंद का अनुभव होता है। सेकंड क्वेश्चन देखेंगे। वैन डज द पोएट लाइक टू डू वैन इट रेन, जब वर्षा होती है। वैन इट रेन्स मीन्स क्या होता है, जब वर्षा होती है। जब वर्षा होती है तो कवि क्या पसंद करता है। लाइक मीन्स होता है पसंद करना। वैन इट रेन, जब वर्षा होती है। वैन इट रेन्स, जब वर्षा होती है। द पोएट लाइक्स, कवि पसंद करता है। टू लिसन, सुनना। द पैटर में टपटपाहट, सॉफ्ट रेन, सॉफ्ट रेन वर्षा की। ऑन द रूफ, छत पर, जब वर्षा होती है तो कवि छत पर टपटपाहट की मधुर ध्वनि सुनना पसंद करता है। अब देखेंगे हम पैसेज टू। पैसेज टू ये आपका नाव से लेके और आपका द रेन तक, यहाँ तक आप लिखेंगे। पूरा पैसेज नहीं लिखेंगे सही बच्चे। अब देखिए इसका क्वेश्चन आंसर। पहला क्वेश्चन देखिए, व्हाट इज द सिंगल मेजर मेमोरी। मेजर मीन्स होता है बड़ी, मेमोरी मीन्स स्मृति या यादें। दैट कम्स टू द पोएट, जो पोएट के दिमाग में आती हैं। वह अकेली स्मृति क्या है जो पोएट के माइंड में आती है, मस्तिष्क में आती है। द सिंगल मेजर मेमोरी, वह बड़ी स्मृति, वह अकेली बड़ी स्मृति। दैट कम्स टू द पोएट, जो कवि के मस्तिष्क में आती है। इज दैट ऑफ हिज मदर, उसकी माता की स्मृति है, उसकी माता की स्मृति है, यह याद है। सेकंड क्वेश्चन देखेंगे। इज द पोएट नाउ ए चाइल्ड, क्या कवि अब एक बच्चा है। इज हिज मदर स्टिल अलाइव, और क्या क्या उसकी माँ अब भी जीवित है। अलाइव मीन्स होता है जीवित। आंसर देखिए इसका। द पोएट इज नॉट ए चाइल्ड, कवि अब बच्चा नहीं है। नाउ मीन्स होता है अब। एंड और हिज मदर इज नॉट अलाइव मीन्स होता है जीवित, उसकी माता अब जीवित नहीं है। अब देखेंगे बच्चों इसका सेंट्रल आइडिया। सेंट्रल आइडिया ऑफ द रेन ऑफ द रूफ। द पोएम वाज रिटन इन ए मूवमेंट ऑफ इंस्पिरेशन में होता है प्रेरणा, मूवमेंट में होता है क्षण, यानी प्रस्तुत कविता प्रेरणा के एक क्षण में लिखी गई है। द थीम ऑफ द पोएम, थीम में होता है विषय, पोएम मीन्स कविता, कविता का जो विषय है इज हीलिंग पावर ऑफ रेन, कविता का विषय वर्षा की उपचार शक्ति है। हीलिंग पावर ऑफ हीलिंग पावर ऑफ रेन में होता है वर्षा की उपचार शक्ति। हीलिंग में होता है उपचार, पावर में शक्ति, ऑफ द रेन वर्षा की उपचार शक्ति, यानी कविता का विषय वर्षा की उपचार शक्ति है। द म्यूजिकल साउंड ऑफ द रेन ड्रॉप्स फॉलिंग ऑन द रूफ, यानी ऑन द रूफ टॉप एट नाइट, यानी रात में
रात के समय में छत पर गिरने वाली वर्षा की बूंदों का संगीत में ध्वनि, संगीत साउंड, द म्यूजिकल में साउंड में होता है संगीत में ध्वनि। रेनड्रॉप में से होता है वर्षा की बूंदे, फॉलिंग में से होता है गिरना। रात के समय में छत पर गिरने वाली वर्षा की बूंदों की संगीत में ध्वनि। एंड स्वीट मेमोरीज, और मीठी यादों। एंड और राउज फैंसी में क्या आता है, जीवन की कल्पनाओं, और जीवन की कल्पनाओं को फिर से मन में क्या कर देती है, फिर से मन में लाने की क्षमता रखती हैं। रिवाइव में होता है फिर से मन में आना, एबिलिटी में क्षमता। आगे देखिए, इट soothes द सैड हार्ट इन देयर मोमेंट्स ऑफ ग्रीप्स। और यह क्या करती है, सूद में आराम देती है, यह आराम देती है द सैड हार्ट्स, दुखी हृदय को, यह दुखी हृदय को दुख के क्षणों में क्या देती है, ग्रीप में होता है दुख, यह दुख के क्षणों में दुखी हृदय को क्या देती है, आराम देती है या शांति देती है। सम ऑफ आवर बेस्ट मेमोरी, हमारे जीवन की कुछ सबसे अच्छी यादें, हमारे जीवन की कुछ सबसे अच्छी यादें। आर एसोसिएटेड विद रेन, यादें वर्षा से जुड़ी होती हैं। एसोसिएशन में होता है जुड़ी होना, यानी हमारे जीवन की सम ऑफ द बेस्ट मेमोरी इन लाइफ, हमारे जीवन की कुछ सबसे अच्छी यादें या बेहतरीन यादें वर्षा से जुड़ी होती हैं।